छोटी नागिन इन दिनों हाई कैलोरी खाना खाने की दीवानी हो गई थी। कुछ ही दिनों में पतली सी पानी की नागिन ड्रम जैसी मोटी बन गई। रास्ते से गुजर रहे दोस्त उसे इतना भूखड़ अंदाज में खाते देखकर रुक गए, लेकिन छोटी नागिन की तेज घूरती नजर देखते ही सबके होश उड़ गए और वे डरकर भाग निकले। छोटी नागिन गोल गोल पेट सहलाते हुए खुशी हो रही थी कि दूर से छोटा पीला ज़ॉम्बी गुनगुनाते हुए आता दिखा। वही ज़ॉम्बी जिसे छोटी नागिन 2 सालों से चुपके चुपके पसंद करती थी, लेकिन कभी हिम्मत नहीं जुटा पाई थी उससे कुछ कहने की। वह खुशी से उसके पास भागी, पर उसके मोटे शरीर को देखकर छोटे पीले ज़ॉम्बी ने खुलकर उसका मजाक उड़ा दिया। यह हंसी छोटी नागिन के दिल में सुई की तरह चुभ गई। घर पहुँचते ही छोटी नागिन बेल्ट लेकर कमर कसने लगी, लेकिन उसका मोटापा इतना जिद्दी था कि बेल्ट कभी ऊपर चढ़ जाती कभी नीचे खिसक जाती, कहीं फिट ही नहीं हो रही थी। अपने मांस वाली स्कर्ट जैसे शरीर को देखकर ज़ॉम्बी की हंसी याद करते ही उसके होश उड़ गए। गुस्से में उसने रातों रात एक रनिंग मशीन खरीद ली और कसम खा ली कि इस 300 किलो वाली चर्बी को खत्म करके ही दम लेगी। वह पूरे जोश में दौड़ रही थी कि अचानक एक इंसानी छोटी लड़की उसके आलीशान घर में घुस आई। गोल मटोल बच्ची को देखकर छोटी नागिन को लगा जैसे चलती फिरती रोस्टेड चिकन सामने खड़ी हो। उसके मुंह में पानी भर आया, लेकिन तभी ज़ॉम्बी की हंसी याद आ गई और वह अंदर से टूट गई। उधर वो मासूम बच्ची आगे बढ़कर रनिंग मशीन पर चढ़ गई। अब तो वह और भी लजीज रोस्टेड चिकन जैसी लग रही थी। छोटी नागिन का मन हिल गया। वह उसे गोद में उठाते उठाते भी लगभग ललचा गई, पर ज़ॉम्बी की हंसी फिर दिमाग में गूंज उठी। वह परेशान होकर बच्ची को छोड़कर भाग निकली। जहाँ भी जाती वही हंसी उसके पीछे चली आती। तेज भागते भागते वह सीधा रनिंग मशीन से जा टकराई। उधर छोटा पीला ज़ॉम्बी पार्क में आराम से गिटार बजा रहा था। छोटी नागिन दौड़ती दौड़ती वहाँ पहुंची। अब 300 किलो की गोलू मोलू नागिन सिकुड़कर 30 किलो की हड्डियों का ढांचा बन चुकी थी। उसे लगा कि शायद अब ज़ॉम्बी उसे पसंद कर लेगा, लेकिन उलटा हुआ, उसे फिर से मजाक झेलना पड़ा। छोटी नागिन का दिल टूट गया। उसने ढेर सारे स्नैक्स उठाए और फिर से जमकर खाने लगी।